अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? मैं हूं आपका दोस्त आमिर और आप देख रहे हैं आस्क अल्फ़ा। तो जनाब, काफ़ी अर्से बाद अब हम दोबारा आस्क अल्फ़ा पे अपनी एपिसोड्स को स्टार्ट करने लगे हैं और इस दफ़ा आस्क अल्फ़ा ने अपनी स्ट्रेटजी जो है वो चेंज की है। अराउंड 2 साल बाद 2 साल का गैप हमने लिया। 2 साल का गैप हमने क्यों लिया? कुछ पर्सनल रीजंस थी, इस वजह से लिया। अब हम दोबारा जनाबे वाली आस्क अल्फ़ा के जो है एपिसोड स्टार्ट कर रहे हैं। आपने देखा होगा कुछ इंटरव्यूज़ वगैरह ऑलरेडी चल रहे हैं। मैं आप लोगों को सिर्फ ये बताने लगा हूँ कि आस्क अल्फ़ा अब 4 चीज़ों को फोकस करेगा। इट विल लाइक प्लेसेस, पर्सन, फूड एंड लाइफ। इन 4 चीज़ों के ऊपर अब हम अपनी वीडियोज़ बनाया करेंगे। इसके अंदर कोशिश होगी हमारी कि हम अपने वीलॉग्स भी ऐड कर सकें, मुख्तलिफ एक्सपीरियंस इंडिविजुअल्स को भी ऑन बोर्ड करें, उनसे एक्सपीरियंस लें, उनसे उनके जो एक्सपीरियंस है उससे फ़ायदा उठा सकें। प्लस हम विज़िट करेंगे कुछ ईटेबल फूडीज़ एरिया को, जहाँ पे जाके हम वहाँ का खाना खा के उसके रिव्यूज़ वगैरह भी करने की कोशिश करेंगे। ऑल्दो ये सारी चीज़ें स्लोली एंड ग्रेजुअली होगी। और जो लाइफ वाला एरिया है, इसके अंदर आपकी टेक्नोलॉजीज़, इसके अंदर आपके फेस्टिवल्स, इसमें बल्कि सब कुछ शामिल होगा। सो नाउ आस्क अल्फ़ा इज़ गोइंग टू हैव 4 थिंग्स विच दे आर गोइंग टू फोकस ऑन, दैट इज़ पीपल, प्लेसेस, फूड एंड लाइफ। तो बजाय इसके कि मज़ीद आपको बोर करूँ, आज मौसम भी थोड़ा अच्छा हो रहा है और नॉर्मली जब मेरी ऑफ होती है तो मैं जाता हूँ बर्ड को फीड कराने के लिए। तो मैंने सोचा कि ये इंट्रोडक्टरी वीडियो के साथ लेट्स टेक यू टू अलॉन्ग फॉर सम व्लॉग टाइप ऑफ थिंग, और मैं आपको दिखाऊँ कि जनाबे वाली बर्ड फीड कराते हुए कितना सुकून मिलता है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत से लोगों को पसंद है, बहुत से लोगों को नहीं भी होगा। ऑन माई वे मैं आपको इर्द गिर्द की जो मेरे रास्ता है वो भी दिखाते जाऊँगा। कुछ बड़ी बहुत फैसिनेटिंग किस्म की बिल्डिंग्स हैं, चर्चेज़ हैं और कुछ खूबसूरत एलीज़ हैं जहाँ पे फ्लावर्स वगैरह भी हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डिले, लेट्स गो। Той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Смотри же мне в глаза, обо всем я тебе расскажу. Колыбельную тебе спою. Смотри же мне в глаза, и где в них доброта. Я провожал тебя домой под звуки птиц. Ты засыпала на моих коленях, а я стучался в бабушкиной двери. Я прохожу весь коридор, а ты все спишь. Не вставай, малыш, ты мне говоришь. अच्छा जी, यूके के अंदर क्योंकि सारा साल लोग आते हैं, टूरिस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा आते हैं, तो यहाँ पे हर तरह के होटल्स और आपको जो है ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट के होटल्स मिलते हैं, रूम्स में मिल जाते हैं। मेरे घर के पास जो छोटे होटल मौजूद हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
ночью закрыл твои очи, бабушки на дверь и лестничный проем. Спускаемся мы вдвоем. Парки, скандалы, любовь, мемуары, песни о любви. С тобою навсегда, прошу тебя, помни меня. Я провожал тебя домой под звуки птиц. Ты засыпала на моих коленях. तो जनाब फाइनली हम वॉक करते करते उस जगह पे आ गए जहाँ पे हम पार्क है छोटा सा और वहाँ पे हम बर्ड्स को फीड करा सकते हैं। मैं आपको बाहर से भी दिखाता हूँ कि बाहर से वो जगह कैसी लगती है और देन विल गो इनसाइड एंड ट्राई टू फीड बर्ड्स। और अगर लकी इनफ क्योंकि हम थोड़े लेट भी हो गए बर्ड्स आए तो फिर आपसे बर्ड्स से भी मुलाकात कराते हैं। दिस एरिया बिहाइंड मी इज़ अ पार्क। हम इस एरिया को ही लेंगे और विल गो एंड सिट इनसाइड। लेट्स मूव ऑन, लेट्स सी। Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. भाई हम बर्ड्स के लिए ब्रेड राइस आज हम मल्टीपल चीज़ लेके आए हैं कि कोई ऐसी चीज़ होगी जिससे दे आर गोइंग टू बी अट्रैक्टेड। सो लेट्स स्टार्ट, लेट्स सी। В глаза обо всем я тебе расскажу. Колыбельную тебе спою. Смотри же мне в глаза, и где в них доброта. Я провожал тебя домой под звуки птиц. Ты засыпала на моих коленях, а я стучался в бабушкиной двери. Я прохожу весь коридор, а ты все спишь. Не вставай, малыш, ты мне говоришь. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Я помню. हाँ जी, हम इनको फूड दे के निकले, देखें हमारे जाते उन्होंने पीछे हल्ला बोल दिया। और ये परिंदे हम जब तक बैठे हुए थे बारिश थी तो मेरे करीब क्योंकि फूड गिरा हुआ था तो दे वर अफ्रेड कि वो करीब आके फूड खाएं। और जैसे ही हम गए आप देख सकते हो दे रीडिंग इट लाइक एनीथिंग। सो बारिश हो गई है, वापस जाएंगे हम। आई होप ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। स्टे ट्यून्ड फॉर समथिंग इंटरेस्टिंग इंशाल्लाह। हम वैसे ही आप देख रहे होंगे कि 1 से 2 इंटरव्यूज़ आए हैं, कुछ एक्सपीरियंस इंडिविजुअल के। व्लॉग्स की तरफ भी आएंगे, फूड की तरफ भी आएंगे, लाइफ की तरफ भी जाएंगे।
तब तक के लिए थैंक यू सो वेरी मच। अपना सब बहुत ख्याल रखिएगा। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। अल्लाह हाफिज़। Возьми меня, люби меня, укрой той пеленой, что мы с тобой создали вдвоем. Свет фонарей гуляет по улице. Смотри же мне в глаза, обо всем я тебе расскажу. Колыбельную